कफ सिरप से गाम्बिया में बच्चों की मौतों के बाद अब उज़्बेकिस्तान में भारतीय कफ सिरप से बच्चों की मौत का बड़ा दावा सामने आ रहा है। दरअसल उज़्बेकिस्तान में भारतीय कफ सिरप से बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि कफ सिरप का सेवन करने से 18 बच्चों की मौत हो गई है। इस दावे के बाद भारत सरकार अलर्ट मोड पर है। केंद्र सरकार ने इन सवालों के लिए हाथाहाथ होने वाले बच्चों को लेकर रिपोर्ट मांगी है। कफ सिरप कंपनी कथित तौर पर नोएडा की बताई जा रही है। नमस्कार, मैं शुभी महेश्वरी और आप देख रहे हैं स्पाइस न्यूज भारत। उज़्बेकिस्तान ने क्या दावा किया है, पहले ये जानते हैं। दावा करते हुए उज़्बेकिस्तान ने कहा है कि कफ सिरप बनाने वाली कंपनी का नाम मैरियन बायोटेक है। ये कंपनी 2012 में उज़्बेकिस्तान में रजिस्टर्ड हुई थी। वहां के स्वास्थ्य मंत्रालय ने दिए बयान में कहा कि मरने वाले बच्चों में नोएडा स्थित मैरियन बायोटेक की ओर से निर्मित डार्क ए मैक्स सिरप लिया था। उनके हिसाब से जांच में ये पाया गया कि इस दवा को अस्पताल में भर्ती होने से पहले मृत बच्चों ने 2 से 7 दिनों के लिए दिन में 3 से 4 बार लिया था। आपको बता दें कि इससे पहले गाम्बिया में भी भारतीय कफ सिरप को कटघरे में रखा गया था। फिलहाल सरकार ने बच्चों की मौत को लेकर रिपोर्ट मांगी है। साथ ही सेंट्रल ड्रग रेगुलेटरी टीम ने यूपी ड्रग लाइसेंसिंग अथॉरिटी से भी संपर्क किया है ताकि दवा कंपनी के खिलाफ जांच शुरू की जा सके। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।